बीजेपी सरकार होश में आओ, आरएसएस सरकार होश में, मारू की इज्जत, मारू की इज्जत, सानन माजन बेलन इंजन गरम में दाखिल गसन और तिमन मकसदन केंद्रीय इज्जत पर हमला करें, हमारी असमत पर हमला करेंगे। लेकिन जो सेंटीमेंट हमारे रोजन रोजन है उनके लिए हम आज़ादी की तारीख जरूर चढ़ाएंगे और अल्लाह का वादा है, हम हक पे है, हम गालिब होकर रहेंगे। हमें इंसाफ दो, हमें इंसाफ दो, हमें इंसाफ दो, बीजेपी पीडीपी, बीजेपी पीडीपी, आरएसएस सरकार, आरएसएस सरकार, महबूबा मुफ्ती होश में आओ, महबूबा मुफ्ती होश में आओ, महबूबा मुफ्ती होश में आओ।